الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضل الأنبياء سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الصدق والصفا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وقال الله تبارك وتعالى في كلامه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم انتہائی معزز و محترم حاضرین و سامعین یہ میرے لیے سعادت ہے کہ اس بابرکت محفل میں اللہ تعالیٰ نے مجھ جیسے گناہگاروں سے آگاہ انسان کا شرف عطا فرمایا اللہ تعالیٰ اس بابرکت محفل میں ہم سب کی حاضری قبول و منظور فرمائے ہم آتے آتے بہت پیچھے ہو گئے لیٹ ہو گئے کیونکہ برف بہت پڑ رہی تھی اور خاص کر ریڈ فورٹ میں چڑھائیاں تھیں ایک جگہ پر پھنس گئے ہم گاڑی میں دھکا لگا کر آگے کرتے گاڑی پیچھے تو بھاگتی ہے تو دھکے لگا کر ہم نے بڑی مشکل سے وہاں سے اس کو نکالا تو بہرحال ہم پہنچ گئے اور مسئلہ یہ بھی ہے کہ میری بیٹی نے اپنے گھر محفل ملاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رکھی ہوئی ہے وہاں میں نے کہا تھا کہ میں 8:30 تک پہنچ جاؤں گا اب لیٹ ہو رہی ہے اس لیے میں زیادہ نہیں بیان کروں گا تھوڑا سا ہی حاضری کی پیش کرنی مقصود ہے بس 20-25 منٹ میرا خیال ہے شاید میں بیان کر سکوں جتنا میرے پاس وقت ہے پھر واپس جانا ہے موسم کافی خراب ہے وہاں کافی سارے رشتہ دار عزیز و اقارب وہ انتظار کر رہے ہوں گے عزیزان گرامی آقا دو جہاں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے ایسے محبوب ہیں کہ جو ان سے پیار کرتا ہے خدا اس کو بھی اپنا محبوب بناتا ہے حضور اللہ کی محبت کا مرکز ہے سرکار اللہ کی محبت کا مرکز ہے میں مثال دینے کے لیے مثال صرف سمجھانے کے لیے ہوتی ہے مثال حقیقت نہیں ہوتی کوئی کہہ کہ میرا بیٹا شیر ہے تو یہ ایک مثال ہے کہ بھئی شیر کی طرح بہادر ہے یہ نہیں مطلب کہ شیر کی طرح اس کے پنجے ہیں شیر طرح اس کا منہ ہے بندے کھا جاتا ہے مطلب بہادری کی ایک صفت بیان کرنے کے لیے کہہ دیا جاتا ہے کہ فلاں شیر ایک سمجھا رہا میں اس کر رہا ہوں کہ حضور اللہ کی محبت کا مرکز ہے بولو حضور اللہ کی محبت کا مرکز ہے ایسا مرکز ہے کہ جو اس مرکز سے جڑ جاتا ہے وہ بھی اللہ کی محبت کا مستحق ہو جاتا ہے جیسے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم ہمیں اپنے بیٹے سے محبت ہوتی ہے تو ہمارے بیٹے کے ساتھ جو محبت کرے ہم اس سے بھی محبت کرتے ہیں صحیح ہے کہ نہیں جی جو ہمارے بچے کے سر پر دست شفقت محبت کے ساتھ رکھ دے ہم اس کو بھی اپنا ہم اس سے بھی محبت کرتے ہیں کہ اس نے میرے بیٹے سے محبت کی
मेरे बच्चे की खैर ख्वाही की है, हमारे बच्चे को कोई दुआ दे दे हम उसको दुआ देते हैं। क्यों? असल में हमें अपने बच्चे से मोहब्बत है। तो जो उस मरकज़े मोहब्बत से जुड़ जाता है वो भी हमारा महबूब बन जाता है। मेरे अजीजों, अल्लाह ताला का बेटा कोई नहीं, अल्लाह ताला की औलाद कोई नहीं, अल्लाह की बीवी नहीं, अल्लाह ताला जिस्मानियात से पाक है। हाँ, अल्लाह का एक महबूब है जो उसे सारी कायनात से ज्यादा मोहब्बत है, जिसके साथ उसे सारी कायनात से ज्यादा मोहब्बत है जी। तो जो उस महबूब से मोहब्बत करता है खुदा उसे भी अपना महबूब बना देता है। आज जिस मोहब्बत से ये जलसा किया गया है, मुंतजमीन ने जलसा किया है, आप जौक व शौक के साथ अपने घरों से इतनी ठंडक के अंदर निकल कर आए हैं, ये अल्लाह ताला देख रहा है। अल्लाह ताला को ये मालूम है कि ये मेरे हबीब का जिक्र सुनने के लिए आए, मेरे महबूब की बातें सुनने के लिए आए हैं। इंशाअल्लाह जो आया खाली नहीं जाएगा, अल्लाह ताला की रहमत अपने अपनी झोली में लेकर जाएगा। ये उस अल्लाह की मोहब्बत की, ये उस मोहब्बत की अताएं हैं जो अल्लाह ताला हमें अता फरमाता है। मेरे अजीज दोस्तों, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे महबूब है, मैं वही बात कि मोहब्बत का मरकज है। हम जो कुछ बनाते हैं अपने बच्चे के लिए बनाते हैं, अपनी औलाद के लिए जी, उसके लिए मेहनत कर रहे हैं, उसके लिए ये जोड़ लो, ये इकट्ठा कर लो, हम जितनी कोशिशें करते हैं, हमारा सारी मेहनत हमारी तगोदो किसके लिए होती है? आपकी औलाद के लिए होती है जी, क्योंकि उससे हमें मोहब्बत है। ऐसे ही समझो, अल्लाह ने सारी कायनात अपने हबीब के लिए पैदा फरमाई, सारा जहान खुदा ने अपने महबूब के लिए बनाया। मुझे वो हदीस बहुत याद आ रही है, मुझसे किसी ने पूछा था कि ये हदीस क्या वाकई सही है या कि आप अपनी तरफ से ही तकरीरों में कहते रहते हैं। तो पहले तो मैंने सुनी थी, फिर मैं इसकी तहकीक के पीछे पड़ा, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये हदीस पाक मिल गई तबरानी सगीर के अंदर, मेरे पास तबरानी सगीर मौजूद है। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला से मरवी है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में तवील सजदा किया अपने अपनी खता की, अपनी लज़्ज़त की माफी के लिए, तो एक मर्तबा सजदे से सर उठाया तो अरश के ऊपर उनको लिखा नजर आया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपको लिखा हुआ नजर आया। तो अर्ज किया, मौला जिसका नाम तूने अपने नाम के साथ जोड़कर लिखा हुआ है वो तुझे कितना प्यारा है, मौला इसके सदके मेरी खता को माफ फरमा। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि लौलाहु मा खलक्तुक या आदम, ऐ आदम अलैहिस्सलाम, अगर मैंने इनको पैदा न करता करना होता तो तुझे हरगिज पैदा न करता, मैंने तुझे इनकी वजह से पैदा फरमाया। यानी आदम अलैहिस्सलाम को बनाया गया तो सरकार की वजह से, यानी ये इंसानियत बसाई गई तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से बसाई गई है। तो सरकार अल्लाह की मोहब्बत का मरकज है। यहाँ एक बड़ी खूबसूरत मेरे ज़हन में बात आई, वैसे ही अब आ गई है, आपको कहना तो और चाहता था लेकिन वक्त मुख्तसर होने की वजह से ख्यालात जो है ना वो कुछ आगे पीछे हो गए। एक बड़ी खूबसूरत बात ज़हन में आई, वो ये है कि जिस बच्चे की शक्ल हमारे बच्चे से मिलती जुलती हो, क्या हमें वो भी अच्छा लगता है कि नहीं लगता? क्यों? इसलिए कि हमें अपने बच्चे का चेहरा महबूब है। बच्चा चाहे काला ही क्यों ना हो, बच्चा चाहे रंग का और शक्ल और सूरत का वो आम सा ही क्यों ना हो। किसी बादशाह ने कहा था कि जाओ, जो बच्चा तुम्हें सबसे ज्यादा प्यारा लगे वो ले आओ। तो उसका एक वजीर अपने बच्चे को ले आया, कहा तो ये तो सबसे ज्यादा काला है, ये तो सबसे ज्यादा शक्ल के लिहाज से ये कम है, इसको उठाकर ले आओ। कहा मेरा बच्चा मुझे सारी दुनिया से सबसे ज्यादा यही प्यारा है जी। तो बच्चा चाहे कैसा ही हो, चूंकि हमें उससे मोहब्बत है, तो जिस बच्चे की शक्ल हमारे बच्चे से मिलती जुलती हो हमें वो भी प्यारा लगता है। यकीन जानिए, अल्लाह को अपने महबूब का चेहरा कायनात में सबसे ज्यादा प्यारा है। सरकार का चेहरा अल्लाह को कायनात में सबसे ज्यादा प्यारा है।
इतना प्यारा है कि इस चेहरे की खुदा कुरान में कसमें याद फरमाता है। इरशाद फरमाया वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला। ऐ महबूब मुझे तेरे चेहरे की कसम, मुझे तेरी जुल्फों की कसम, मुझे तेरे वद्दुहा मुझे दुहा की कसम, मुझे दुहा दुहा का मतलब है चाश्त, मुझे चाश्त की कसम। इसकी तफसीर में बहुत सारी इसकी तफासीर है। एक तफसीर अलामा रूहुल बयान अलामा इस्माइल हकी साहब रूहुल बयान ने इस तरह फरमाई है कि इशारात से रूहे मोहम्मद व किनायात से गैसूए मोहम्मद, कि इसका माना यह है कि अल्लाह फरमा रहा है महबूब मुझे तेरे चाश्त जैसे चेहरे की कसम और रात जैसी तेरी काली जुल्फों की कसम। खुदा अपने महबूब के चेहरे की कसम याद फरमाता है। और फिर देखिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा फरमा रहे, इस तरह हाथ बांध कर सरकार नमाज पढ़ा रहे हैं। हजूर अपना चेहरा आसमान की तरफ बुलंद फरमाते हैं, एक मरतबा बुलंद किया फिर नीचे कर लिया, फिर ऊपर किया फिर नीचे कर लिया। अगर हम ऐसा करें तो हमारी नमाज नाकिस हो जाती है, होती है कि नहीं होती? हमारी नमाज नाकिस हो गई, नमाज का सवाब कम हो गया, अल्लाह ताला की रहमत हमसे घट गई, जो हमें मिलना थी वो ना मिली, इसलिए कि हमने नमाज के अदब का ख्याल नहीं रखा, नमाज के एहतराम का ख्याल नहीं रखा। मगर दोस्तों कुर्बान जाए ये हमारी नमाज है, मगर वो नमाज मेरे आका की नमाज है, सरकार मदीना की नमाज है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नमाज की हालत में आप आसमान की तरफ बार बार अपना चेहरा उठाते हैं फिर नीचे करते हैं, अल्लाह ताला को अपने महबूब की ये अदा पसंद आई तो नमाज में ही वही नाज़िल फरमा दी, सरकार पर नमाज में वही नाज़िल। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها। महबूब तेरा आसमान की तरफ चेहरा बुलंद करना हम मोहब्बत से देख रहे हैं, ऐ महबूब हम देख रहे हैं कि तू अपना चेहरा आसमान की तरफ उठा रहा है। तकल्लुबा इसमें ये बाबे तफाउल है, बाबे तफाउल के अंदर बार बार करने का माना होता है, ऐ महबूब तेरा बार बार चेहरा आसमान की तरफ उठाना हम मोहब्बत से देख रहे हैं, यानी तू हमारी तरफ देख रहा है और हमारी रहमत तेरी तरफ उठ रही है। दुआ में नमाज में आप आंखों आंखों में अल्लाह से, यानी अपने गोया ज़बाने हाल से अल्लाह से अर्ज कर रहे हैं मौला मेरा किबला बदल दे, मौला मेरा किबला बदल दे। नमाज में ऐसे आसमान तो क्यों उठाकर नजरें देख रहे हैं, अर्ज कर रहे हैं या अल्लाह मेरा किबला तब्दील फरमा दे, यानी आपकी बहुत तमन्ना थी कि मेरा किबला वो हो जो मेरे जद्दे आला इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया था और जिस काबा को बनाकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई थी, या अल्लाह काबा बनाना मेरा काम था अब बसाना तेरे महबूब का काम है, उनको मबूस फरमाता कि तेरा काबा आबाद रहे क़यामत तक। तो उस काबे की तरफ हजूर रुख करके नमाज पढ़ना चाहते थे लेकिन हुक्म था कि आप बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़े। 16 महीने हजूर बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाज अदा करते रहे। एक दिन नमाज के अंदर ऐसा वलवला आया, ऐसा जोश मारा मोहब्बत ने और अल्लाह ताला की बारगाह में इल्तिजा ने, सरकार अल्लाह से ज़बाने हाल से अर्ज करते हैं या अल्लाह मेरा किबला अभी तब्दील फरमा, वो दुआ जो मैं अरसे से कर रहा हूँ मौला अभी कबूल फरमा। रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है फवल्ले वजहका शतरल मस्जिदिल हराम। कुरान सुन के ज़ोक़े सुभान अल्लाह कहे, अल्लाह फरमाता है महबूब हमें तेरा चेहरा उठाकर आसमान की तरफ बार बार देखना पसंद आता है।